किसान वीरों, मेरे पीछे आप देख सकते हो स्वर्ण कपिला गाय है और आज मैं पूरी डिटेल बताऊंगा यहाँ पर। मैं आपको बताता हूँ, पीछे देख सकते हो आप गायें। तो ये गुजरात की गिर गाय है और आज हम इनकी जानकारी लेंगे। तो चलिए किसान वीरों, वीडियो शुरू करते हैं। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आएँ वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और पास वाली घंटी भी ज़रूर दबा दे। तो चलिए अब शुरू करते हैं और वीडियो को लाइक ज़रूर से करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बता दीजिए। मैं इंगोरिया से हिरेन पटेल। अच्छा सर। और सर ये आपका जो डेयरी फार्म है कहाँ पर आता है, इसकी लोकेशन बता दीजिए। ये उज्जैन से 22 किलोमीटर पे है। अच्छा सर। इंगोरिया गांव में आता है। ये हमने 2017 में चालू करा था। 2017 में 17 में इसका हमने शुरुआत करी थी। और सर अभी आप बता दीजिए कि आपके पास गिर में कौन कौन सी वेराइटी है। गिर में वैरायटी तो काफ़ी आती है, 7 प्रकार की कलर में भी आती है। अच्छा। और सुवर्ण कपिला है। इसमें दूसरी वैरायटी कलर के हिसाब से भी काफ़ी आती है। अच्छा सर। अपन अपने यहाँ एमपी में लाल कलर को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। हाँ, जो कि अभी मैं वैरायटी देख रहा हूँ आपके सामने ये वाली। और सर जब डेयरी फार्म स्टार्ट करते हैं तो लोगों की एक प्रॉब्लम आती है कि हमें जो डेयरी फार्म का सेट है वो कैसे बनाना चाहिए, तो उसके बारे में थोड़ी डिटेल बताइए। इसमें तो कम से कम खर्चा करो तो वही अच्छा है, गायों के लिए अच्छा रहेगा। खुला रहना चाहिए, हवा उजास रहनी चाहिए, नीचे से पक्का नहीं करना चाहिए। अच्छा। क्योंकि गौ माता के लिए वो चीज़ अच्छी रहती है बैठने के लिए। जी सर। तो सर एक दिक्कत ये आती है हमारे डेयरी फार्म स्टार्ट करते हैं कि जब गायों का दूध मार्केटिंग करने में बहुत दिक्कत आती है, दूध नहीं बेच पा रहे हैं, घी की कीमत नहीं मिलती है, तो सर उसके बारे में थोड़ी बताइए। गायों में अपना तो सबसे पहले दूध और घी के लिए तो अपने को पूरा अपना ही ब्रांड करना पड़ेगा और अपना ही मार्केट करना पड़ेगा। अच्छा। और दूसरी चीज़ है, अपने को दूध और घी को छोड़ के इसके गौमूत्र और गोबर के ऊपर भी ध्यान देना पड़ेगा। क्योंकि अच्छा। अपन उससे जैविक खेती करेंगे तो वो अच्छा रहेगा। जैविक में जाना है। जैविक में जाना पड़ेगा इसके साथ में। बाकी दूध और घी के ऊपर ही अपन ध्यान रखेंगे तो अपन प्रॉफिट में नहीं आ पाएंगे। अच्छा सर, थोड़ी गाय बताइए आपकी कि आपके पास कौन सी और कितने लीटर दूध देने वाली गाय है। जैसे कि ये हमारी पूनम है। अच्छा सर। ये हम अहमदाबाद से लेके आए थे। अहमदाबाद से? हाँ, ये वहाँ पे अहमदाबाद में ये एक टाइम का 7 लीटर दूध दे रही थी हमारे। हाँ, एक टाइम का। और ये हमारे यहाँ पे आने के बाद ये इसका थोड़ा कम हो गया है दूध। अच्छा सर। और सर जो ये वाली ब्रीड देख रहा हूँ मैं, हाँ सर, इसके बारे में बताइए। ये हम गुजरात से गोंडल के पास में से लेके आए थे। इसका जब तक अपन संवर्धन नहीं करेंगे, इसका ब्रीडिंग नहीं करेंगे, तब तक इसमें अपन दूध के लेवल पे भी नहीं पहुंचेंगे और गौ माता को अपन संभाल भी नहीं पाएंगे। बताइए। पार्वती सर, सब आपने गायें खरीदी है या फिर यहाँ पर तैयार भी करी है? नहीं, अभी तो हमारे बच्चे तैयार हो रहे हैं। ये सब तो मैंने गुजरात से लेके आया था। अच्छा सर। तो कितनी कीमत आएगी सर? ये कीमत तो इसकी जो ओरिजिनल में जाएंगे तो इसकी कीमत तो रहती है 70,000 से लेके 1 लाख 1.5 लाख तक। और गुजरात में तो उसकी पेडिग्री के हिसाब से रहती है, तो उसमें तो काफ़ी ज़्यादा रेट बढ़ जाते हैं। अपने एमपी के हिसाब से 1 लाख के आसपास की लेनी चाहिए। 1 लाख? हाँ, स्टार्टिंग में। फिर अपन इसकी पूरी अपन ब्रीडिंग सही तरह से कर लो तो फिर अपन इसको 2-3 लाख तक ले सकते हैं। सर, आप अपना दूध कितने रुपए में बेच रहे हैं और घी कितने रुपए में सेल कर रहे हैं? हाँ, दूध ये हमारा अभी उज्जैन में 70 रुपये लीटर में जा रहा है। उज्जैन में 70 रुपये लीटर दूध जा रहा है। हाँ। और घी की अभी डिमांड है वो 2100 रुपये में पर केजी जा रहा है। पर केजी 2100 रुपये? 1 किलो का 2100 रुपये? हाँ, रेट है। और सर स्वर्ण कपिला ये वाली? हाँ सर, स्वर्ण कपिला सर एक बहुत अच्छी गाय मानी जाती है गुजरात में भी। हाँ। तो सर इसकी डिटेल बताइए थोड़ी कि आपने कहाँ से खरीदी और कितनी कीमत आई थी इसकी? ये हमने सुवर्ण कपिला हमने जूनागढ़ के पास में जाम का गांव है। अच्छा सर। वहीं से हमने ये खरीदी थी। तो सर इसकी कितनी कीमत आती है? और ये कीमत तो ये सब चीज़ों में इसका दूध अच्छा कहते हैं, अपने शास्त्रों में भी लिखा हुआ है। अच्छा। कि सुवर्ण कपिला का दूध अच्छा रहता है।
तो उसका दूध अपन नित्य इसका दूध घी छाछ जो भी इस्तेमाल करेंगे वो अपने लिए अच्छा रहता है, इसलिए इसको थोड़ा सा ज़्यादा महत्व दिया गया है। नहीं इसकी संख्या भी कम रहती है, इसके लिए इसकी ज़्यादा महत्व अपने आप ही बढ़ जाता है। सर कितनी कीमत आई थी सर इसकी जब आपने? ये जब हमने 17 में ख़रीदा तब इसका 1.25 में आई थी, 1,25,000 में आई थी। 1,25,000 कब खरीदा था सर? 2017 में। 2017 में। सर ये यहाँ पर हम देख सकते हैं कि सर ने जो शेड बना रखा है इस टाइप का, तो सर इसके बारे में बताइए थोड़ा। ये शेड हमने इस तरह से बनाया है कि हवा उजास रहे और गायों को कुछ मच्छर और मक्खियों से थोड़ा सा आसानी रहे, उसके हिसाब से बनाया है। अच्छा। जितना खुला रहेगा इतना अच्छा रहेगा। ने खास करके लोगों को मैं ये बताना चाहेंगे कि नीचे अपने को आरसीसी नहीं करना है। यहाँ पर आरसीसी नहीं करना है कि जितना कच्चा रखेंगे कच्ची मोरम डाल के उसको लेवल दे देना है, यहाँ थोड़ा सा ढाल दे देना है। अच्छा। यानी कि जो भी गौमूत्र हो जो भी हो थोड़ा सा बह के निकल जाए। और सर अभी आपके पास टोटल कितनी गाय हैं? अभी हमारे पास 9 गाय है, 1 नंदी है। 9 गाय हैं, 1 नंदी है। हाँ, ने 4 बछड़ी है और 2 बछड़े हैं। अच्छा सर। सर ये वैरायटी तो सब कौन सी वैरायटी के सर ज़्यादा आपके पास? हमारे पास ये जो लाल कलर की जो गाय है गिर नस्ल में वो ज़्यादा गौ माता है। अच्छा। फिर इसमें काबरी भी आ जाती है, सोना कपिला भी आ जाती है। तो किसान वीरों ये थी पूरी डिटेल इस डेयरी फार्म की। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो किसान वीरों आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।